आज मैं आपको दो ऐसे गधेड़ों से मिलवाने वाला हूँ जिनके सब्सक्राइबर्स तो बहुत है बट दिमाग बिल्कुल नहीं। तो चलिए इनके एक इलॉजिकल वीडियो पे नजर मारते हैं। एक बार एक यूरोपियन कुत्ता भारत आ गया। अरे कैसे आ गया? भारत यहाँ पर है, यूरोप वहाँ पर है, डोरीमोन का एनीवेयर डोर से आ गया का? भारत में उससे यूरोप छोड़ने का कारण पूछा गया। पहले मुझे ये बताओ कि ये कुत्ता कहाँ से लग रहा है। मतलब कुछ भी, अगर किसी कुत्ते ने इसे देख लिया तो दोबारा इंसान बनने के लायक नहीं छोड़ेगा। समझ रहे हो? कुत्ते कितने क्यूट और लॉयल होते हैं और ये तो टट्टी है। बस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो लाइक करो और भागो। कर दे भाई, मैं तेरे पैर सॉरी गले मिलता हूँ। कोई तरीका है भीख मांगने का?